तो शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। कैरी मनाटी जैसे बोलते हैं। तेरे एहसासों में भीगे लम्हातों में मुझको डूबा तश्नगी सी है तेरी अदाओं Hello guys, welcome to my first YouTube blog and this blog is more or less a travel blog. So ये मेरा पहला blog है and we are covering our journey from Gurgaon to Manali. We tried going to Leh, but let's see how far we have gone and what all things we did. So it's a great experience as far as I am concerned. Let's see. Hope so. Everything goes well. गाइस हम बागपत टोल पर है। बागपत, अरे पता नहीं कौन सा टोल है ये, पर यहाँ से हम लेफ़्ट लेंगे तो हम जा रहे हैं सुखदेव ढाबा। वहाँ पर हम खाएंगे बढ़िया बढ़िया पराठे। उसके बाद देखेंगे आगे की जर्नी कैसे चलेगी। फिर हम भी बोलेंगे मैं ऐसा क्यों हूँ, मैं ऐसा क्यों हूँ। Hi guys, this is our first stop, Sukhdev Dhaba, and the vibe at 11 p.m. is quite great. All pumping up. So we'll be having some food, then we'll be continuing our journey to Manali, and let's see how far we go. तो गाइस ये हमारी बेगम साहिबा जो अपना मुंह छुपा के कह रही मैं शक्ल ही नहीं दिखाऊंगी। कैसे कैसे गाइस आप देख सकते हैं पूरा माहौल शगमगाता हुआ। पीस आउट। देखो गाइस हम बादलों के ऊपर कैसे कहूँ इश्क में तेरे कितना हूँ बेताब मैं आँखों से आंखें मिला के चुरा लूँ तेरे ख्वाब मैं कैसे कहूँ इश्क में तेरे कितना हूँ बेताब मैं आँखों से आंखें मिला के चुरा लूँ तेरे ख्वाब मैं आते ये मौसम नदी का किनारा ये चंचल हवा ये रातें ये मौसम नदी का किनारा ये चंचल हवा। गाइस अब हम कर रहे हैं जिप लाइन सोलांग वैली के पास। लेट्स सी हाउ इट गोस। लो भैया बढ़िया लगा देना और गिर गुराना था। सीधे हो गया बढ़िया लॉक हो गया भैया। सब तैयार। पूरा लॉकिंग सिस्टम उनका। इधर पकड़ो, बैठो, बैग स्ट्रेट करो, लेग स्ट्रेट, पैर सीधा करो। ओके इसको पकड़ने का ज़रूरत नहीं है। अच्छा आप पकड़ो भी ना पकड़ो कुछ नहीं होगा। अच्छा शोल्डर पीछे रहना है, लास्ट में ब्रेक लगेगा, मुंडी पीछे रहना है। ओके, ओके पैर सीधा करो, ढीला पकड़ना है।
भाई लास्ट ब्रेक तो खतरनाक थे। ये मेरा घूम गया, मैं पूरा उल्टा ही आया। तो गाइस बहुत ही ख़तरनाक एक्सपीरियंस था। लास्ट में ब्रेक बड़े ख़तरनाक लगे, पर ओवरऑल मज़ा आया। अब हम जा रहे हैं वापस जिप लाइन से। लेट्स सी। नहीं, मेरा तो पूरा ही उल्टा घूम गया था, मैं उल्टा ही आया। अकेला घूम जाता है, हाँ, अकेला आदमी घूम जाता है इसको। फिर पीछे बाहर भाई मैं फिर घूमता जा रहा हूँ। और फिर घूमता। हाँ, देख ले तू आज जिए मेरी, आज भी मैं तेरा यही आरज़ू जो तेरी यूं होने लगी, होशों में रहता नहीं, ना जाने क्यों तू ही तू दिल में बसाए, तेरे बिना क्या जीऊं, बिखरा ये मन क्या सितम तूने हटाए, फिर भी मैं कुछ ना कहूँ। ये तो बता क्या है मुब्तला मेरी नजर के शिकार में, ये तो पता तुझे है भला सब है तेरे इख्तियार में, जान ले तू बदल भी जाए सभी, मैं रहूंगा एक सा यही, ना जाने क्यों तू ही तू दिल में। गाइस हम पहुंच चुके हैं अटल टनल। हमने एक दिन मनाली में स्पेंड करा एंड देन वी थॉट लेट्स एक्सप्लोर द माउंटेन्स। हमारा प्लान वैसे ही था कि थोड़ा आगे लेह तक जाए, जहां तक पहुंच पाए। तो हम पहुंच चुके हैं अटल टनल। अटल टनल दुनिया की सबसे लॉन्गेस्ट टनल है एट सच हाईएस्ट एल्टीट्यूड and you can also see the views. This is so beautiful, snow mountains and the longest straight tunnel. It is very good. Enjoy the view, guys. Hi guys, another day, another check-in. Let's see the property. We got a huge nice mirror, bed, old style heater, and the next thing is amazing, breathtaking. So guys, हमने ले ली है मस्त बाइक, बूम बूम बूम, और ये मस्त व्यू है हमारे पास। ये पत्थर भी है।
ट्रैकिंग टू वाटरफॉल एंड सांस तो फूलना लाजमी है, बट इट्स फन गोइंग अप. लेट्स सी व्हाट्स द व्यू आउट देयर. सो गाइस, हमने नेक्स्ट डे का प्लान करा है कि हम शीशू से थोड़ा आगे जाएं. सो फाइनली वी आर ट्राइंग टू गो एज फार एज पॉसिबल. हम लेह तक की ये जर्नी देखते हैं हम कहाँ तक पहुँच पाते हैं. ट्राई आवर बेस्ट टू रीच एज फार एज पॉसिबल एंड आपको बहुत अच्छा व्यूज़ दिखाते हैं. होप यू गाइस एंजॉय इट टू. चले आते हो हर रोज इन ख्वाबों में, चुपके से आ भी जाओ एक दिन मेरी बाहों में. तेरे ही सपने अंधेरों में उजालों में, कोई नशा है तेरी आंखों के प्यालों में. तू मेरे ख्वाबों में, जवाबों में, सवालों में, हर दिन चुरा तुम्हें मैं लाता हूँ ख्यालों में. क्या मुझे प्यार है कैसा खुमार है, क्या मुझे प्यार. हेलो गाइस, वी आर हेडिंग टुवर्ड्स लद्दाख. देखते हैं हम कहाँ तक पहुँचते हैं. वॉट एवर द सीन इज, इट्स क्या आज कौन सी तारीख है बच्चों? It's 30th of June, and look at the view. Awesome, breathtaking view. And that's it. Look guys, what a breathtaking view. Mountains, rivers, stone mountains, different kind of mountain. मजा ही आ गया. Lifetime experience it is. आना कभी वादियों में. Guys, this is majestic. See, such a big mountain, and then you can also see snowfall mountains. Snow and मजेदार view है, एक नंबर. तो गाइस, हम बारालाचा के पास पहुंचने वाले हैं. बारालाचा भी यहाँ से 50 किलोमीटर के आसपास है, और आप देख सकते हैं कितना मैजेस्टिक व्यू है. बहुत ही awesome experience, great view. Let's see. तुम्हारा भाई कैसा लग रहा है? एक नंबर. तो गाइस, कैसा लगा व्यू? एक नंबर. मस्ती में चल रहे हैं हम, स्लोली. ज़्यादा रिस्क नहीं लेने का, आराम से जाने का. डोंट ड्रिंक एंड ड्राइव, बी सेफ. सब में आती है, घंटा आती है. अरे रुक, चुप हो जाओगे, वीडियो बन गई. हेलो गाइस, फाइनली कुछ बर्फ़ देखने को मिली हमें. एंड सी द मैजेस्टिक व्यू. देखना सिग्नल है, गाने के साथ भी तो डालना चाहता हूँ. घूमे बंजारे नहीं. गाइस, जैसे आप देख पा रहे हैं, रोड की कंडीशन बहुत खराब हो रखी है. तो बड़ी आफत है.
ले जाते हुए बीच बीच में ख़राब रोड मिली, पर मोस्ट ऑफ द रोड सही थी। ये कभी कभी बीच बीच में थोड़े बहुत पैचेस है, रेस्ट रोड इज़ वेरी गुड। जैसा भी आप देख सकते हैं कि बहुत ही मैजेस्टिक व्यू है, एक नंबर रोड है, मज़ा आ रहा है गाड़ी चलाने में, व्यू देखने में एंड अपनी वाइफ के साथ गुफ्तगू करने में। बहुत अच्छा व्यू है। चलो मीट माय वाइफ रिशु, एंड ये तो मैं ही हूँ। कपड़े चेंज कर लिए थोड़े से अच्छे लगने के लिए। तो वापस लद्दाख की बढ़िया बढ़िया वादियों में आपको का स्वागत है। लॉर्ड पुनीत। आजकल फेमस चल रहा है ना बेबी, पुनीत, लॉर्ड पुनीत। बिग बॉस गिरा दिया लॉर्ड पुनीत। तो गाइस आपको बढ़िया सनसेट का व्यू दिखाते हैं। जैसा बचपन में हम ड्राइंग नहीं बनाते थे, दो पहाड़ों के बीच में सूरज डूब रहा है, बिल्कुल सेम वैसा व्यू है। इतने बड़े बड़े पहाड़ है और बचपन की यादें ताज़ा होगी जब हम ड्राइंग बनाते थे छोटे क्लास में। दो पहाड़ के बीच में सूरज उगते हुए डूबते हुए, बिल्कुल सेम। लगदी मैनू जब मैं बात करता हूँ मैं वो लौंडा नहीं हूँ जो तेरे साथ पढ़ता हूँ, वाइट भी नहीं लाया हूँ तुझे। हाय गाइस, हम सूरजताल तक भी नहीं पहुँच पाए बिकॉज आगे रोड की कंडीशन ख़राब थी और हमारी सेडान उसको पार नहीं कर पाई बिकॉज द वाटर फ्लो वॉज वेरी हाई। तो अब हम वापस जा रहे हैं। टू सैड वी आरंट एबल टू कंप्लीट कंप्लीट ले जर्नी, बट कोई बात नहीं, वट एवर इट वॉज वेरी फन। यू कैन सी द व्यू, बहुत मज़ा आया। आपको वापस दिखाते हैं। देखो यहाँ पे कितना डिफ़िकल्ट होता है, ट्रक भी पलटा हुआ है, बट द माउंटेन व्यू इज़ जस्ट सो मैजेस्टिक। यू विल फॉल इन लव विद लद्दाख, मज़ा ही आ जाएगा। ऐसे पहाड़, ऐसे व्यू, ऐसा नज़ारा देखने को नहीं मिलता। We tried our best to go as far as we can, but fall short. Anyways, आगे भी बहुत अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेगी आपको। 800 meters. अब हम खा रहे हैं पहाड़ों की देसी मैगी, जो कि लकड़ी से बनती है, लकड़ी की आग से। आ जाओ देखते हैं। और एक नंबर व्यू है। क्या गाइस, सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलना। डू शेयर योर लव। थैंक यू।